देखो बच्चों, ये है लायन। लायन को हिंदी में शेर कहते हैं। ये जंगल का राजा होता है। देखो बच्चों, ये है टाइगर। टाइगर को हिंदी में बाघ कहते हैं। इसके शरीर पर काली पट्टियां होती है। देखो बच्चों, ये है एलिफेंट। एलिफेंट को हिंदी में हाथी कहते हैं। इसकी सूंड बहुत लंबी होती है। देखो बच्चों, ये है लेपर्ड। लेपर्ड को हिंदी में तेंदुआ कहते हैं। ये बहुत तेज पेड़ पर चढ़ता है और इसकी रफ्तार तेज होती है। देखो बच्चों, ये है चीता। चीता को हिंदी में चीता कहते हैं। इसकी दौड़ने की गति सबसे तेज होती है। देखो बच्चों, ये है बियर। बियर को हिंदी में भालू कहते हैं। इसे शहद बहुत पसंद होता है। देखो बच्चों, ये है वुल्फ। वुल्फ को हिंदी में भेड़िया कहते हैं। इसकी निगाह बहुत तेज होती है। देखो बच्चों, ये है फॉक्स। फॉक्स को हिंदी में लोमड़ी कहते हैं। ये बहुत चालाक होती है। देखो बच्चों, ये है हायना। हायना को हिंदी में लकड़बग्गा कहते हैं। इसकी हंसी बहुत अजीब होती है। देखो बच्चों, ये है डियर। डियर को हिंदी में हिरन कहते हैं। इसकी छलांग बहुत ऊंची होती है। देखो बच्चों, ये है जिराफ। जिराफ को हिंदी में जिराफ कहते हैं। इसकी गर्दन सबसे लंबी होती है। देखो बच्चों, ये है जेब्रा। जेब्रा को हिंदी में ज़ेब्रा कहते हैं। इसके शरीर पर काली और सफेद धारियां होती है। देखो बच्चों, ये है राइनोसेरस। इसे हिंदी में गैंडा कहते हैं। इसकी नाक पर एक बड़ा सींग होता है। देखो बच्चों, ये है हिप्पोपोटामस। इसे हिंदी में दरियाई घोड़ा कहते हैं। ये ज्यादातर पानी में रहना पसंद करता है। देखो बच्चों, ये है कंगारू। इसे हिंदी में भी कंगारू ही कहते हैं। ये अपने बच्चे को अपनी थैली में रखता है। देखो बच्चों, ये है पांडा। पांडा को हिंदी में पांडा ही कहते हैं। ये बम्बू खाना बहुत पसंद करता है। देखो बच्चों, ये है गोरिल्ला। इसे हिंदी में भी गोरिल्ला कहते हैं। ये बहुत ताकतवर होता है। देखो बच्चों, ये है चिंपैंजी। इसे हिंदी में भी चिंपैंजी ही कहते हैं। ये बहुत समझदार होता है। देखो बच्चों, ये है जैकल। जैकल को हिंदी में सियार कहते हैं। ये रात में अजीब आवाजें निकालते हैं। देखो बच्चों, ये है बाइसन। बाइसन को हिंदी में बाइसन ही कहते हैं। ये एक बड़ा और भारी जंगली सांड होता है।